Certain cough syrup ban in India. Indian government has prohibited the use of certain cough syrup in children under the age of 4. Combination is chlorpheniramine maleate and phenylephrine hydrochloride. This ban is effective from 15 अप्रैल 2025. इससे होने वाले साइड इफेक्ट जैसे इंक्रीज हार्ट रेट, ब्रीदिंग प्रॉब्लम, सीजर्स एंड सीडेशन यानी नींद बहुत आती है। कुछ पॉपुलर ब्रांड जो बैन हुए हैं जैसे एलेक्स ब्रांड्स बाय ग्लेनमार्क, मैक्स्टा बाय जुवेंटस हेल्थकेयर, एस्कोरेल फ्लूरॉप्स, टी मिनिक बाय हेलियन। इंडिया में 2019-20 में एटलीस्ट 12 चिल्ड्रन की डेथ एंड गैम्बिया एंड उज्बेकिस्तान में भी कुछ चिल्ड्रन की डेथ इसी कफ सिरप से हुई। इफ यू फाउंड दिस वीडियो इन्फॉर्मेटिव, don't forget to like, share and share.